लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। मुंबई में भारी बारिश का कहर, बाढ़ के हालात आज और तेज बारिश की संभावना। महाराष्ट्र के कई जिलों में लगातार बारिश से बाढ़ के हालात। मौसम विभाग के अनुसार कोलाबा में सोमवार सुबह 17 सेमी बारिश रिकॉर्ड की गई है। दहाणु में 30 सेमी बारिश हुई। मौसम विभाग ने मंगलवार को और तेजी से बारिश होने की संभावना जताई है। इससे शहर की रफ्तार थम गई। वसई में रिहायशी इलाकों में पानी भरने से 300 लोग बाढ़ में फंस गए हैं। रेल पटरियों और सड़कों पर पानी भर जाने से बसों और ट्रेनों का आवागमन बाधित हुआ। लोकल सहित लंबी दूरी की ट्रेनें देरी से चली। भारी बारिश को देखते हुए स्कूल और कॉलेज में छुट्टी कर दी गई है। मुंबई में पिछले 3 दिन से बारिश कहर ढा रही है। विमान सेवा सामान्य रही। बारिश के कारण दृश्यता कम होने के बावजूद मुंबई के हवाई अड्डों पर विमानों की आवाजाही सामान्य रूप से बनी रही। कुर्ला में 3 मंजिला इमारत का एक हिस्सा गिर गया। इसमें कोई हताहत नहीं हुआ। यहाँ बाढ़ दादर, ठाणे, माटुंगा, धारावी, कल्याण, सायन, परेल, कुर्ला, विद्या विहार, अधेरी, मल्लाड, जोगेश्वरी, नाला सोपारा और बसई की सड़कों पर पानी भर है। बाढ़ को देखते हुए लोगों को घर में रहने की ही सलाह दी गई है। ठाणे स्टेशन पर प्लेटफार्म तक पहुंचा पानी। ठाणे रेलवे स्टेशन पर प्लेटफार्म तक पानी का जमाव है। वसई में रेल ओवर ब्रिज को बंद किया गया। नालासपुरा में रेल पटरी पर भारी पानी का जमाव होने से इस रूट पर ट्रेनें रोक दी गई है। दादर, गोरेगांव और माटुंगा रोड के अलावा पानी में डूबी रेल पटरियों से पंपों के जरिए पानी निकाला जा रहा है।